हेलो दोस्तों, न्यू इंडिया मोटर में आपका स्वागत है। आज मैं मिस्त्रियों के लिए चैलेंज वीडियो लेकर आया हूँ, कुछ नई वीडियो। तो मुझे इस गाड़ी के अंदर कोई मिस्त्री अगर कमेंट के अंदर, पहले कमेंट के अंदर जो मिस्त्री अगर मुझे इस गाड़ी की अगर प्रॉब्लम बताएगा तो मैं उसको 500 रुपये इनाम, मेरी तरफ से 500 रुपये इनाम करूँ। गाड़ी को स्टार्ट करो। बंद कर दो। इस गाड़ी में ये आवाज आ रही है, ये साउंड आ रहा है इस गाड़ी के अंदर। कमेंट के अंदर जो पहले मिस्त्री अगर कमेंट के अंदर ये बताएगा इस गाड़ी में ये प्रॉब्लम है, चैलेंज के लिए मैं मिस्त्रियों के लिए चैलेंज लेके आया हूँ। इस गाड़ी में असल प्रॉब्लम क्या है, किस वजह से ये आवाज आ रही है, और वो जो मिस्त्री मुझे पहले कमेंट के अंदर जो अगर मुझे बताएगा उसको 500 रुपये मेरी तरफ से इनाम। ओके दोस्तों।